अलैकुम। ममा की देसी किचन में खुश आमदीद। दिन की शुरुआत की हमने अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज हमें अच्छी बातों में बात करनी है, 6 ऐसी बातें जिस पे आप अमल करके अपनी लाइफ तब्दील कर सकती हैं। और रेसिपी में है जी आलू चिकन, जो कि रूटीन में बना था, मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। अच्छी बातें बहुत अच्छी हैं, लास्ट तक साथ बनाए रखिएगा। पिछली वीडियो में मैं आप लोगों को कहना भूल गई थी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। न्यू सब्सक्राइबर, न्यू आने वाले, शुक्रिया आप लोगों का। इसी तरह साथ बनाए रखिएगा। जी हम आते अपने टॉपिक की तरफ। वहाँ पे सुबह सुबह मैंने बहुत अच्छी सी चाय बनाई, मोहब्बत खलूस और एहतराम के साथ अपने घर वालों को पेश की और खुद भी इंजॉय की। 6 हकीकतें जो बतानी है कि ज़िंदगी बदलने की जिम्मेदारी सिर्फ आपकी है, कोई दूसरा आपके लिए कदम नहीं उठाएगा। 6 ऐसे सच जो बताते हैं कि ज़िंदगी बदलने के लिए आपको खुद मेहनत करनी होगी, दूसरा नहीं करेगा। नो वन इज कमिंग टू चेंज योर लाइफ। जी हाँ, अपनी ज़िंदगी आप सिर्फ खुद बदल सकते हैं। ज़िंदगी का सबसे टफ और ऑनेस्ट सच ये है, कोई किसी की एक्चुअली मदद नहीं करता। आपको अपनी मदद खुद ही करनी होती है और अपनी मदद आपके फार्मूले पे स्टिक रहना पड़ता है। चलिए आए बात करते हैं 6 ऐसी सच्चाइयों की जिन्हें समझकर आप अपनी ज़िंदगी के ख्वाबों की तलाश शुरू कर दें। सबसे पहले आपके ख्वाब आपकी जिम्मेदारी हैं। अगर आपका कोई ड्रीम है, कोई कैरियर का, कोई लाइफ का, कोई सुकून का, कोई एम, कोई फाइनल अचीवमेंट, तो उसे पूरा करना सिर्फ आपका काम है और कोई आपके लिए मेहनत नहीं करेगा। आपके गोल्स के पीछे कोई और नहीं भागेगा जब तक आप खुद नहीं भागेंगे। और आपको अपने गोल्स का रिस्पॉन्सिबल भी खुद ही होना है। नंबर 2, खुद को पुश करना सीखो। मोटिवेशन कहीं से आपको नहीं मिलेगी, आपको खुद ही पैदा करनी पड़ती है, खुद ही बनाना पड़ता है। अपने लिए मोटिवेशन के लिए कहानियाँ अपने आप को पुश भी खुद ही करना पड़ता है कि आई नीड सेल्फ मोटिवेशन। मुझे कोई आए और मोटिवेट ना करे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। डिसिप्लिन यही वो चीज़ है जो आपके ख्वाबों के लिए जितना आप खुद से स्ट्रगल करेंगे उतने ही आप स्ट्रांग होंगे। नंबर 3, परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, एक्शन लेना ज़रूरी है। लोग सोचते रहते हैं कि पहले अप्रूवल मिलेगी तभी हम काम शुरू करेंगे, लेकिन असल में गेम शुरू तभी होती जब बिना किसी इजाज़त के कोई स्टेप लेते हैं। एक्शन वही कॉन्फिडेंस आपके अंदर लेकर आता है, लेकिन इसके लिए शुरू करना ज़रूरी है। नंबर 4, अगर आप रेडी नहीं हैं तो भी कर दो। कभी भी इंसान 100% रेडी हो ही नहीं सकता, क्योंकि 100% तो कुछ भी नहीं। हर काम पहले मुश्किल लगता है, लेकिन वहीं पे ग्रोथ होती है। अगर आपको डर लग रहा है तो समझ जाए आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। और करो, सीखो, गिरो और दोबारा उठ जाओ। नंबर 5, बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ ना छोटे छोटे एक्शन से आती हैं। कतरा कतरा मिलके बनाता है दरिया। तो यस, आपने वो कतरे कतरे का पार्ट बनना है। कामयाबी एक दिन में नहीं आती, ये डेली की आदतों का रिजल्ट होती है। रोज़ थोड़ा थोड़ा इम्प्रूव करना है, कंसिस्टेंसी से काम करना है। यही रियल फार्मूला है आपकी कामयाबी का। हर छोटी मेहनत एक दिन कोई बड़ा रिजल्ट सामने लेकर आती है। नंबर 6, अगर आप कंफर्ट जोन से बाहर हो, यस, आप ठीक रास्ते पर चल रहे हो। अगर आप डिस्कम्फर्ट फील कर रहे हो तो इसका मतलब है कि आप ग्रो कर रहे हो। कंफर्ट जोन ना महफूज रखता है, लेकिन वो आपकी ज़िंदगी रोक देता है, क्योंकि वो सेफ्टी में रहना चाहते हो और निकलना नहीं चाहते। हर नया चैलेंज आपको एक नए लेवल पे ऊपर लेकर आता है, तो अपने आप को चैलेंज दिया करें। आपकी लाइफ आपके डिसीजन है, कोई नहीं आएगा आपकी लाइफ को चेंज करने, उसको सेट करने, उसको इम्प्रूव करने। ये आपके ख्वाब हैं, आपके गोल्स हैं, आपकी डायरेक्शन है, वो भी आपने खुद ही चुनी है। ज़िंदगी तब बदलती है जब आप कहना छोड़ देते हैं, अच्छा मैं कल करता हूँ या कल करूँगा, और कल नहीं आएगी, आज और अभी से करना है। ये थी आसान सी 6 टिप्स अपनी लाइफ चेंज करने की, जो मैंने आप लोग के साथ शेयर की। ये डॉक्टर नाजी शफान ने स्पीच की थी सोशल मीडिया पे, जो मैंने आप लोग के साथ शेयर की। मुझे उम्मीद है आप लोगों को मामा की अच्छी बातें अच्छी लगी होंगी। आप प्लीज़ कमेंट में इजहार कीजिएगा कि मैं अगली वीडियो में आप लोगों के साथ और अच्छी बातें शेयर करूं। सजदा वो लम्हा है जब खुदा और बंदे के दरमियान कोई तीसरा नहीं होता। खामोश गुफ्तगू होती है, कोई पर्दा नहीं होता। बयान हर बात होती है, छुपा कोई राज नहीं होता। वो समझ लेता है बिन कहे हर बात, उसकी तरफ से वजाहतों का सवाल नहीं होता। वो दिल ऐसे जोड़ देता है
کہ پھر زندگی میں کوئی ملال نہیں ہوتا۔ اس کی محبت ایسا سکون دیتی ہے کہ پھر دل کبھی بے قرار نہیں ہوتا۔ میں نے سب کو آزمایا ہے، اس سے بہتر کوئی یار نہیں ہوتا۔ وقت نے سکھایا ہے، اس سے زیادہ کوئی وفادار نہیں ہوتا۔ یہ ایسا تعلق ہے جس میں کوئی لمحہ دشوار نہیں ہوتا۔ اسی لیے خدا اور بندے کی محبت کو کبھی زوال نہیں ہوتا۔ جی میری تھوڑی سی ویڈیو، تھوڑی سی پیاری سی سپیچ، مجھے امید ہے آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اچھی باتوں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی اور اچھی سی ریسپی بھی ہوگی انشاءاللہ۔ رہیں خوشیاں بانٹیں اور نیکیاں کمائیں۔ ہم نے کون سا اس دنیا میں صدیوں رہنا ہے۔ پلیز اپنے وقت کو اچھے سے گزارے تاکہ ہم بعد میں اچھے لفظوں میں یاد کیے جا سکیں۔ یہ وائس صاف نہ ہو تو پلیز معذرت۔ پوری کوشش کی ہے کہ میں اچھے سے وائس کروں، لیکن پھر بھی مجھے لگتا ہے کہ وائس میں آوازیں ہیں تو پلیز اگنور کیجیے گا۔ جو نیو آئے ہیں میری ویڈیو پہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور نیکیاں کمائیں۔ ساتھ بنانے کا شکریہ۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔